ये है एक नॉर्मल सा लॉक। दूसरी तरफ है ये चमत्कारी लॉक जो आपके घर में धन से लेकर हर चीज की रक्षा करेगा, मतलब चोरी होने से बचाएगा और चोर को एक सेकंड में पकड़ भी लेगा। जादू वादू है क्या इसमें? ये एक मोशन सेंसर अलार्म लॉक है जो दिखने में तो नॉर्मल लॉक की तरह लगता है, पर जैसे ही आप इसे ओपन करके उल्टा लगा दोगे इसमें एक बीप साउंड होगा और ये एक्टिवेट हो जाएगा। अब जैसे इस लॉक को कोई भी तोड़ने या फिर खोलने की कोशिश करेगा इसका अलार्म बजना स्टार्ट हो जाएगा, जो कि तभी रुकने वाला जब आप इसमें चाबी इंसर्ट करके ओपन करोगे। लास्ट टाइम चोर जब चोरी करने आया था तो जैसे ही लॉक को खोलने की कोशिश की तो मोहल्ले वालों को पता चल गया और चोर पकड़ा गया। इसमें आपको 3 कीज मिलती है जिनका डिजाइन काफी यूनिक है, मतलब नॉर्मल चाबी से ये ताला नहीं खुलने वाला। इसे अपने रूम, गराज, साइकिल या फिर गेट पर लगा सकते हो। वेदर प्रूफ, डस्ट प्रूफ, रेन प्रूफ सब कुछ है, तो डेफिनेटली लंबे समय तक टिकने वाला है। प्राइस इसका 500 रुपीज है, बट ये बहुत ही कमाल का और यूजफुल गैजेट है जो कि आपके घर में होना ही चाहिए।